नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडियन स्टडी के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में रेलवे ग्रुप डी और एएलपी टेक्नीशियंस के लिए मॉक टेस्ट को कवर किया गया है, जिसमें आप खुद को जांच सकते हैं कि मेरी एएलपी टेक्नीशियन और रेलवे ग्रुप डी के लिए कितनी तैयारी हो गई है। और दोस्तों, इस वीडियो में 50 क्वेश्चन कवर किए गए हैं, जिसमें जीके, करंट अफेयर्स, जीएस और मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन शामिल हैं। अगर दोस्तों आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, आप वहां पर ऐड हो जाइए, मैं वहां पर आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगा। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल इंडियन स्टडी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इस लाल कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो एक बेल आइकन बनकर आएगा, इस बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसा करने से प्रतिदिन अपलोड होने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, यदि थर्मस में 2 गिलास के बीच की दीवार खाली हो तो निर्वात बीज के ऊष्मीय संचरण को रोकता है, किस विधि के द्वारा, ये आपको बताना है। 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं, देख लीजिए आपका उत्तर क्या हो सकता है। संवहन, विकिरण, संचालन, संवहन या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा सी, संचालन संवहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस कारणवश रफ और टूटी हुई थ्रेड बनती हैं। 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों, रफ और टूटी हुई थ्रेड जो आपकी बनती है वो बनती है आपकी उपरोक्त सभी कारणों के कारण। थ्रेड कटिंग टूल ब्लंट होना, होल का साइज या बोल्ट के लिए ब्लैक का व्यास सही ना होना और कटिंग टूल के फ्लूट्स में चिप्स भरना, ये सारे आपके कारण हैं जिस कारण आपकी टूटी हुई थ्रेड बनती है और रफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि शुतुरमुर्ग विश्व का सबसे बड़ा पक्षी है तो दूसरा सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है, ये आपको बताना है। 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों, शुतुरमुर्ग के बाद जो दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है वो है आपका एमू। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस रोग में रोगाणु खुले घाव से होकर प्रवेश करते हैं। तो 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं, देख लीजिए आपका उत्तर क्या होगा। तो दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा ए, टिटनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निकटतम तारे से पृथ्वी तक प्रकाश पहुंचने में कितना समय लगता है। तारे का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों, तारे का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में मिनिमम आपका लगता है 500 सेकंड। निकटतम तारे का मतलब है आपका सूर्य से, तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है, 500 सेकंड। इसलिए दोस्तों देख लीजिए, घुमाकर क्वेश्चन दिया है, बच्चे तारे का समझेंगे और 4.3 वर्ष लगा जाएंगे, लेकिन निकटतम तारा, और निकटतम तारा पृथ्वी का कौन सा है, सूर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट क्या होता है, ये आपको बताना है। देख लीजिए क्या उत्तर आपका सही होगा। तो रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट होता है आपका अणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ट्रांसमिशन सिस्टम में डैश के बाद प्रोपेलर सॉफ्ट लगी होती है। तो दोस्तों, ट्रांसमिशन सिस्टम में गियर बॉक्स के बाद प्रोपेलर सॉफ्ट लगी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव अंग में विटामिन नहीं करता है, क्या कार्य विटामिन नहीं करता है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों, विटामिन जो है आपका कार्य शक्ति की आपूर्ति नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लेमिनेटेड सिलिकॉन कोर का प्रयोग होता है किस रूप में, यह आपको बताना है। तो लेमिनेटेड सिलिकॉन कोर का प्रयोग आप लौह क्षति कम करने के लिए करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अम्लता कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली एल्यूजेल गोली में क्या होता है। 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो अम्लता कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली एल्यूजेल गोली में दोस्तों जो मुख्यतः होता है वो होता है आपका एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अत्यधिक आघात वर्धन धातु कौन सी है, ये आपको बताने हैं। मेलेविल धातु। तो दोस्तों, अत्यधिक आघात वर्धनीय धातु है आपकी सोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक मलेरिया रोधी औषधि की तरह उपयोग की जाती है, कौन सी औषधि मलेरिया रोधी औषधि होती है, ये आपको बताना है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों फ्लोरोक्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका,
दक्षिण भारत की कौन सी भाषा सर्वाधिक प्राचीन है? तो दक्षिण भारत की तमिल भाषा सर्वाधिक प्राचीन है। नेक्स्ट है आपका, कौन सा कदम विपरीत भुगतान संतुलन को सुधारता है? तो भुगतान संतुलन को जो सुधारता है दोस्तों, वो है आपका ए, अवमूल्यन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक विद्युत केतली के अर्थदोष के परीक्षण पर मैगर की रेटिंग शून्य है, यह क्या दर्शाएगा? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों, शरीर से छूने पर न्यूट्रल टर्मिनल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा लॉजिक गेट सभी लो इनपुट्स के लिए हाई आउटपुट प्रदान करता है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका सी, नंद गेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टेहरी बांध उत्तरांचल सरकार द्वारा किस नदी पर बनाया गया? तो टेहरी बांध किस नदी पर है? वो है आपका भागीरथी नदी पर। टेहरी बांध आपका भागीरथी नदी पर बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पुस्तक माई प्रेसिडेंशियल ईयर के लेखक कौन है? तो आपका सही उत्तर है सी, आर वेंकट रमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पशुओं के खुरपका एवं मुंहपका यानी कि फूड एंड माउथ जो रोग होता है उसका कारण क्या है, ये आपको बताना है। मुख्यतः आपका फूड एंड माउथ रोग लिखकर आता है, लेकिन हिंदी में उसे खुरपका एवं मुंहपका कहते हैं। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर हो जाएगा ए, विषाणु के कारण। हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी रेडीनेस फॉर द फ्यूचर ऑफ द प्रोडक्शन रिपोर्ट 2018 में उत्पादन का ढांचा श्रेणी में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो जो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है वो है आपका 30वां स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 15 से 16 जनवरी 2018 के मध्य आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना पर अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला कहाँ संपन्न हुई? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों, आपकी प्रतिरोधी अवसंरचना पर अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला जो संपन्न हुई उस जगह का नाम है आपका नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर का पैकेज पेज मेकर किस ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंध रखता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सी, विंडोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के रेल मंत्रालय की बुलेट ट्रेन चलाने की योजना कहाँ से कहाँ तक है, ये आपको बताना है। तो पहली जो भारत की बुलेट ट्रेन चलेगी दोस्तों, वो चलेगी आपके मुंबई से अहमदाबाद के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनरुद्ध भवन को प्रदर्शित करता है? तो मानव शरीर का जो अंग है जो पुनरुद्ध भवन को प्रदर्शित करता है वह है आपका सी, यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राइनाइटिस नामक रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? राइनाइटिस नामक रोग आपका जो अंग प्रभावित करता है वो है आपका नाक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किन्हें जुड़वा खनिज कहा जाता है? तो जुड़वा खनिज की जो संज्ञा दी गई वो दी गई आपको सीसा और जस्ता। पेरिस फ्रांस किस नदी पर के किनारे स्थित है? तो सब जानते ही हैं, काफ़ी सरल क्वेश्चन है। पेरिस जो है आपका सीन नदी के किनारे स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल है? खरीफ की फसल आपको बताना है। तो खरीफ की फसल हो जाएगी आपकी मक्का, जो है एक खरीफ की फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तर और दक्षिण कोरिया को अलग करने वाली सीमा रेखा कहलाती है? उत्तरी और दक्षिणी कोरिया को जो सीमा अलग करती है वो है आपकी 38वीं समांतर रेखा। 17वीं जो है आपकी उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम के बीच स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 14 से 20 जनवरी 2018 के मध्य राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव का 7वां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों, आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी, कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई कितनी होती है, ये आपको बताना है। तो बैडमिंटन कोर्ट की जो लंबाई होती है वो होती है आपकी 44 फुट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दूरदर्शन का राष्ट्रीय कार्यक्रम किस वर्ष में आरंभ किया गया? तो दूरदर्शन का जो राष्ट्रीय कार्यक्रम जो आरंभ किया गया वो आपका 1984 में संपन्न किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक्स टेम्पोर का अर्थ क्या है, ये आपको बताना है।
एक्स टेम्पोर का जो अर्थ हो जाएगा वो दोस्तों वो हो जाएगा आपका डी, बगैर पूर्व चिंतन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के वार्षिक पुरस्कारों के अंतर्गत सर गॉरफील्ड सोबर्स ट्रॉफी सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर किसे प्रदान की गई? तो दोस्तों जो ट्रॉफी प्रदान की गई उनका नाम है विराट कोहली, सी, विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आंख का रंग किस में मौजूद वर्णक पर निर्भर करता है? जो निर्भर करता है आंख का रंग वो किस कारण होता है? वो होता है आपका आयरिस के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंधेरे में देखने की आंख की क्षमता एक बैंगनी वर्णक के उत्पादन के कारण होती है जिसका नाम है, उस बैंगनी वर्णक का नाम है दोस्तों डी, रेटिनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मैथ का क्वेश्चन है, यदि किसी काम को 24 आदमी 40 दिन में करते हैं तो 30 आदमी उसी काम को कितने दिन में करेंगे ये आपको बताना है। M1D1 से हो जाएगा आपका 24 आदमी किसी काम को कर रहे हैं 40 दिन में और 30 आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे, हमने मान लिया x दिन में करेंगे। 0 से 0 कैंसिल, 3 अट्ठे 24 और 8 चौके 32। तो आंसर कितना आ गया आपका 32 दिन में 30 आदमी उस काम को संपन्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक रेलगाड़ी 82.6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है तो 15 मिनट में वह कितनी दूरी तय करेगी ये आपको बताना है। तो दूरी बताना है, दूरी बराबर में होता है चाल गुणे में समय। चाल दी है आपकी 82.6 किलोमीटर और 15 मिनट, किलोमीटर प्रति घंटा है और ये मिनट है। तो और जो दूरी पूछी है वो पूछी है आपकी मीटर में। तो दोस्तों किलोमीटर प्रति घंटा को आपको 5/18 से मल्टीप्लाई करके मीटर प्रति सेकंड में बदलना पड़ेगा और 15 को 60 से मल्टीप्लाई करके सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो इस प्रकार जो आपका आंसर निकलेगा वो हो जाएगा आपका बी, 20,650 मीटर। डी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन शीतकालीन ओलंपिक में सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाले खिलाड़ी बन गई हैं ये आपको बताना है। तो शीतकालीन ओलंपिक जो कि आपके दक्षिण कोरिया में हाल ही में संपन्न हुए उसमें जो सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाली खिलाड़ी हैं उनका नाम है डी, मेरिट वोयरगेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ग्लोबल पासपोर्ट इंडेक्स 2018 के मुताबिक सिंगापुर और किस देश का पासपोर्ट विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट बन गया है? तो दोस्तों ग्लोबल पासपोर्ट इंडेक्स 2018 के मुताबिक सिंगापुर और दक्षिण कोरिया का जो पासपोर्ट है वो सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट बन गया है। भारत और कनाडा के बीच 23 फरवरी 2018 को परमाणु ऊर्जा, खेल और उच्च शिक्षा समेत कितने समझौते पर हस्ताक्षर हुए? तो कनाडा और भारत के बीच दोस्तों वो हुए आपके 6 समझौते पर हस्ताक्षर हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने ऑनलाइन उत्पादन बेचने हेतु खादी ग्राम उद्योग बोर्ड के साथ समझौता किया? तो आपका सही उत्तर है बी, अमेजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में यूनिसेफ द्वारा शिशु मृत्यु दर संबंधी रिपोर्ट के अनुसार भारत में प्रति 1,000 पुरुषों बच्चों पर कितने नवजात शिशुओं की मृत्यु हो जाती है? तो आपका सही उत्तर है ए, 25.4%। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस राज्य के शिक्षा निदेशालय ने सभी सरकारी स्कूलों में राष्ट्रगान से पहले गायत्री मंत्र पढ़ा जाना अनिवार्य किया? आपका सही उत्तर है सी, हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नीति आयोग द्वारा हाल ही में जारी की गई लिंगानुपात में संबंधित रिपोर्ट में भारत के किस राज्यों में से कितने राज्यों में लिंगानुपात में गिरावट दर्ज की गई? आपका सही उत्तर है ए, 17 राज्यों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, साइन स्क्वायर 38 प्लस कॉस स्क्वायर 38 की वैल्यू आपको बताना है। अगर आपको एक फॉर्मूला याद होगा उससे आप इस क्वेश्चन को आंखों से ही सॉल्व कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू होती है 1 और थीटा की जगह दिया आपका 38 और यहाँ भी थीटा की जगह दिया आपका 38। तो दोस्तों आपकी साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा का मान कितना हो जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है ये आपको बताना है।
समान रक्तदाब आपका कितना होता है दोस्तों? काफ़ी सरल क्वेश्चन है, 120/80 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पानी के छोटे छोटे बुलबुलों के गोल होने का कारण सब जानते ही हैं, पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जल में कठोरता पैदा करने वाले दो धातु कौन से हैं, ये आपको बताना है। तो दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा बी, कैल्शियम और मैग्नीशियम। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, ये आपको बताना है। तो मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है वो है आपका यकृत। तो दोस्तों ये थी आपकी 50 क्वेश्चन की वीडियो, जिसमें जीके, जीएस, करंट अफेयर्स, मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन शामिल थे। तो दोस्तों प्लीज़ अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज से आपकी रेलवे ग्रुप डी, एएलपी टेक्नीशियन और ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक, इन सभी की तैयारी आज से स्टार्ट कर दी गई है। जो स्टूडेंट नए हैं, पहली बार इंडियन स्टडी चैनल को विजिट कर रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली आपको रेलवे ग्रुप डी की तैयारी और आने वाले जितने भी पेपर हैं, सारी तैयारी इस चैनल के ऊपर करवाई जाएगी। दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोज़ाना इसी तरह की वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।